Hello everyone, welcome to the second session of Principles of Management. I am Somesh Pathak, Assistant Professor, Department of Management Studies, Uttarakhand Open University. In the previous lecture, we had discussed about principles of management, why management is important, what is the significance, what is the importance of management, why do we have to use management in every field, and about the 14 principles of Henry Fayol's. In this lecture, we'll just brush up with the principles of management exercise, and then we'll move on to the 5 basic principles of management, which will come in the later. What is management, first off? Management is a universal phenomenon. As discussed in the earlier slides, management is present everywhere. All organizations, whether it business, whether it political, cultural, social, everybody is involved in the kind of management processes, because it is that management, ya prabandhan jisko hum bolte hain, which helps and directs the various efforts towards a definite purpose. Bina management ke, aap koi bhi kaam nahi kar sakte. Management in the sense, it can be formal as well as informal. Koi bhi cheez ho, bhale aap koi business kar rahe ho, koi political entity ho, koi cultural organizations ho, koi social contract ho, koi social gathering ho, management ya prabandhan har jagah zaruri hota hai. According to Harold Coons, he is an American philosopher, management is an art of getting things done through and with the people in a formally organized groups. Harold Coons ke hisab se jo management hai wo ek art hai jiske through aap apna kaam kisi se karwate ho ya karte ho in a formally organized groups ke setup. As per F.W. Taylor, he is also known as the father of scientific management. Management is an art of knowing what to do, when to do, and see that it is being done in the best and cheapest way. अब management का मतलब ये नहीं कि आप कुछ भी कैसे भी कभी भी कर लोगे. इसका मतलब ये होता है कि आप क्या काम को कैसे, कब और किस तरीके से करना है अपने best और cheapest possible way में, so that कि minimum input and maximum output आपको achieve हो. Now why do we need management and what purpose does it fulfill? पहली बात, management एक goal oriented process है. किसी भी company की success, the success of any management venture is measured by its achievement of the predetermined goals or objectives. Aap pehle se goal set karte ho, usko achieve karne ke liye aap management ka sahayata lete ho. That's why we say that management is goal oriented. You fix the goals first and then you work for it. Management is also a purpose driven activity. It is a tool which helps use of human and physical resources to fulfill the predetermined goals as we discussed earlier. For example, अब देखो एक example ले लेते हैं. The goal of an organization is to get consumer satisfaction by producing quality goods, that too at reasonable prices. किसी भी company को profit कम मिलता है जब वो कम पैसा लगा के ज़्यादा profit या मुनाफा कमाता है. उसके लिए उसके पास एक proper team होती है, जिसको हम बोलते हैं ना कि एक CEO होता है, उसके नीचे बहुत सारे directors होते हैं, उसके नीचे डिपार्टमेंट्स होता है, डिपार्टमेंट्स के अंदर बहुत सारे वर्कर्स या फिर टेक्निकल स्पेशलाइज्ड काम करते हैं. एक चीज़ एक प्रोसेस के थ्रू होके जाती है, फिर वो डिसाइड करते हैं कि क्या काम करना है, क्या किस चीज़ को मार्केट में उतारना है और किस चीज़ को हमने एक पर्टिकुलर तरीके से मार्केट में लेके जाना है, उससे प्रॉफिट कमाना है. दैट्स वाई वी नीड मैनेजमेंट. सो दिस कैन ऑल्सो बी अचीव बाई मेकिंग यूज़ ऑफ मैनेजमेंट टूल्स एंड बाय एम्प्लॉइंग एफिशिएंट पर्सन्स एंड मेकिंग बेटर यूज़ ऑफ स्केस रिसोर्सेज. As the resources are limited, that is man, material and machines, those are limited. एक उनको हमने किस तरीके से use करना है कि so that कि उनका एक better तरीके से उनके efficiency निकल के सामने आए और हमको productivity मिले. इसमें देखो कि management integrates man, material and financials. पैसे भी limited होते हैं, किसी के पास एक limited amount of money होगा ना कोई भी product को बनाने के लिए, फिर उसको market करने के लिए. तो उसी लिए क्या होता है कि इन एन ऑर्गेनाइजेशन ह्यूमन बींग्स वर्क विद नॉन ह्यूमन रिसोर्सेज लाइक मशीन्स. काम तो इंसान को ही करना है, जाके किसके साथ काम करना है, मशीन के साथ, और मशीन से उसको आउटपुट निकलवाने हैं. ठीक है, तो मशीन्स या मटेरियल्स बोल सकते हो. उसके लिए आपको चाहिए फाइनेंशियल एसेट्स, बिल्डिंग्स चाहिए, इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए. तो ये सब की जो रिक्वायरमेंट होती है, इसके लिए वी नीड टू हैव अ प्रॉपर मैनेजमेंट सेटअप. सो मैनेजमेंट हेल्प्स इन लुकिंग एट द होलिस्टिक व्यू, मतलब ओवरऑल व्यू, and integrates the 3 resources, that is man, material and financials. It brings synergy, that is harmony. एक दूसरे के पूरक होते हैं कि जब तक एक नहीं काम करेगा तब तक बाकी दो का कोई फायदा नहीं है. तो it brings synergy and harmony which certainly impacts the decided goal of the company. Now coming to the functions of management.
We have five functions of management, that is planning, organizing, staffing, directing, and controlling. Today, we'll have the gist of all the five and we'll complete the planning process, right? So we'll start with the planning. What is planning? Planning is a basic function of management. It deals with chalking out a future course of action and deciding in advance the most appropriate course of action for achievement of predetermined goals. आप इस चीज को इस तरीके से सोचो, कभी भी आप कोई भी काम करते हो तो सबसे पहले क्या करते हो? You plan out things, right? You make a plan. एक आप blueprint बनाते हो, you write some things on the paper कि मुझे ऐसे करना है, मुझे ये achieve करना है, वो achieve करना है. What is that called? That is called planning. बिना planning के कोई course of action आगे नहीं बढ़ सकता. Now coming to Kuntz, what he said is कि planning is deciding in advance what to do, when to do and how to do. पहले से आपको पता होना चाहिए क्या करना है, कैसे करना है और कब करना है. इट ब्रिजेस द गैप फ्रॉम वेयर वी आर एट दिस पॉइंट एंड वेयर वी वांट टू बी, राइट. प्लान हम भी तभी करेंगे ना, कहते हैं कि फाइव ईयर प्लान्स बनाते हैं, गवर्नमेंट बनाती है, इट मेक्स वन ईयर प्लान्स, फाइव ईयर प्लान्स. क्यों? क्योंकि आपने देखना होता है कि अभी आप कहाँ पे हो और आपको एक साल बाद, दो साल बाद कहाँ पे पहुँचना है. उसके लिए यू नीड टू हैव अ प्रॉपर प्लान, दैट इज कॉल्ड प्लान ऑफ एक्शन ऑल्सो. सो प्लान इज अ फ्यूचर कोर्स ऑफ एक्शन. इट इज एन एक्सरसाइज इन प्रॉब्लम सॉल्विंग एंड डिसीजन मेकिंग. बिना प्रॉब्लम सॉल्व या बिना प्लानिंग के आप कोई प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर सकते, ना डिसीजन मेकिंग आपकी प्रॉपर तरीके से हो पाएगी. व्हाट इज प्लानिंग ऑल इज? इज प्लानिंग इज डिटरमिनेशन ऑफ कोर्सेज ऑफ एक्शन टू अचीव द डिजायर्ड गोल्स. ऑब्वियसली द गोल्स आर डिजायर्ड फर्स्ट, देन यू वर्क फॉर इट, देन यू मेक अ प्लान एंड देन यू सी कि अगर वो उस तरीके से हो पाएगा या नहीं. दस प्लानिंग इज अ सिस्टमैटिक थिंकिंग अबाउट वेज एंड मीन्स फॉर अकम्पलिशमेंट ऑफ प्री डिटरमिंड गोल्स. गोल्स आपके पहले से डिसाइडेड हैं, अब उसको आपने अचीव करने के लिए एक सिस्टमैटिक तरीके से आपने चीज़ें प्लान आउट करनी पड़ेंगी. क्या आपके वेज हैं, क्या आपके मीन्स हैं, वो बीच में आता रहेगा. देन यू विल डिसाइड कि आपको किस तरीके से क्या चीज़ प्लान करनी है एंड देन यू वर्क फॉर इट. सो व्हाट इज प्लानिंग यहाँ पे? कि प्लानिंग इज नेसेसरी टू इंश्योर प्रॉपर यूटिलाइजेशन ऑफ ह्यूमन एंड नॉन ह्यूमन रिसोर्सेज. हमने पहले बात की थी कि प्लानिंग मैनेजमेंट इंटीग्रेट्स मैन, मटेरियल एंड फाइनेंशियल्स. तो इट इज एन ऑल परवेसिव, दैट मीन्स इट्स प्रेजेंट एवरीवेयर. इट्स एन इंटेलेक्चुअल प्रो एक्टिविटी एंड इज ऑल्सो हेल्प्स इन अवॉइडिंग कन्फ्यूजन. कोई अनसर्टिनिटी हो फ्यूचर में, कोई रिस्क अवॉइड करना हो या उसका वेस्टेज मिनिमाइज करना हो, उसके लिए वी नीड टू हैव प्लानिंग. देन आफ्टर यू प्लान आउट थिंग्स, देन यू गो टू ऑर्गेनाइजिंग. चीज़ें आपको ऑर्गेनाइज करनी है. सो इट इज अ प्रोसेस ऑफ ब्रिंगिंग टुगेदर ऑल द फिजिकल, फाइनेंशियल एंड ह्यूमन रिसोर्सेज एंड डेवलपिंग प्रोडक्टिव रिलेशनशिप अमंगस्ट देम फॉर अचीवमेंट ऑफ ऑर्गेनाइजेशनल गोल्स. प्लान तो आपने कर लिया, अब जो आपने प्लान किया है उसके अकॉर्डिंग आप और चीज़ें ऑर्गेनाइज करोगे. क्या भी आपके पास मटेरियल था, क्या फिजिकल आपके पास लिमिटेशंस थी, क्या फाइनेंशियल रिसोर्सेज थे, ह्यूमन रिसोर्सेज थे, उन सबको आप एक जगह पे लाके यू विल ऑर्गेनाइज इट. अब जिन्होंने आपके 14 प्रिंसिपल्स ऑफ मैनेजमेंट दिए हैं, हेनरी फेयोल, उन्होंने क्या चीज़ बोली है कि व्हाट इज ऑर्गेनाइजिंग? इट्स टू ऑर्गेनाइज अ बिजनेस इज टू प्रोवाइड इट विद एवरीथिंग यूजफुल और इट्स फंक्शनिंग. फॉर एग्जाम्पल रॉ मटीरियल, टूल्स हो गए, कैपिटल हो गया या पर्सनल मीन्स ह्यूमन रिसोर्स. टू ऑर्गेनाइज अ बिजनेस इन्वॉल्व्स डिटरमाइनिंग एंड प्रोवाइडिंग ह्यूमन एंड नॉन ह्यूमन रिसोर्सेज टू द ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर, राइट. लाइक हम क्यों कहते हैं कि आप किस ऑर्गेनाइजेशन में काम करते हो? बिकॉज ऑर्गेनाइजेशन में चीज़ें ऑर्गेनाइज तरीके से होती हैं इन अ फॉर्मल सेटअप. दैट्स वाई वी से कि विच ऑर्गेनाइजेशन यू आर वर्किंग फॉर. हम कंपनी बोलते हैं, कई बार हम ऑर्गेनाइजेशन रेफर करते हैं. क्यों? क्योंकि चीज़ें वहाँ पे एक प्रॉपर ऑर्गेनाइज सेटअप में चलती हैं, राइट. अब ऑर्गेनाइज जो प्रोसेस है उसके क्या बेसिक पार्ट्स होते हैं कि पहले आपको एक्टिविटीज़ अपनी आइडेंटिफाई करनी है कि क्या चीज़ें आपको करनी है. देन यू हैव टू क्लासीफाई ऑफ ग्रुपिंग ऑफ एक्टिविटीज़, ठीक है. फिर आप ड्यूटीज़ असाइन करोगे किसको क्या काम करना है. फिर डेलीगेशन ऑफ अथॉरिटी एंड क्रिएशन ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, किसको क्या काम करना है. एक आप अथॉरिटी दोगे लोगों को काम करने के लिए, तभी वो काम कर पाएंगे. होता है ना, सीईओ सारे काम नहीं करता कंपनी में. सीईओ के नीचे डायरेक्टर्स होते हैं, उनके नीचे डिपार्टमेंट्स होते हैं, फिर डिपार्टमेंट हेड्स होते हैं, उनके नीचे आपके एग्जीक्यूटिव्स होते हैं, फिर उनके नीचे आपके लेबर्स काम करते हैं, उनके नीचे और स्किल्ड लेबर्स, अनस्किल्ड एंड सेमी स्किल्ड लेबर्स काम करते हैं, डिपेंडिंग ऑन द टाइप ऑफ कंपनी इट इज. देन वी कम टू द थर्ड पॉइंट, स्टाफिंग का मतलब क्या होता है. जैसे हम बोलते हैं कंपनी में कि आपका स्टाफ कितना है. स्टाफ मीन्स जो वहाँ पे लोग काम कर रहे हैं. कहते हैं ना कि स्टाफ कितना है, स्टाफ ओवर तो नहीं हो गया, स्टाफ अंडर तो नहीं हो गया, काम हमारे से हो पाएगा नहीं हो पाएगा, क्या हमारे पास एग्जैक्ट स्टाफ है जितना हमें काम करना है उसके अकॉर्डिंग. तो स्टाफिंग इज, इट इज़ अ फंक्शन ऑफ मैनिंग द ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर एंड कीपिंग इट मैन.
स्टाफिंग का मतलब ये नहीं होता कि आपने किसी को आपने अपॉइंट कर दिया फिर उसके बारे में देखा ही नहीं कि काम हो रहा नहीं हो रहा। आपने ये देखना है कि काम हो रहा है नहीं हो रहा है, और अगर ज़रूरत पड़े तो उसको और तरीके से, और उसको आप वहाँ पे और स्टाफ की ज़रूरत है तो उसको, और स्टाफ तो नहीं है तो आप उनको रिलीव करो ड्यूटी से और किसी और काम में असाइन करो। ठीक है, अब स्टाफिंग ने क्या एक ग्रेटर इंपॉर्टेंस अचीव किया है या ज्यूम किया है कुछ सालों में, क्योंकि आपकी जो एडवांसमेंट है टेक्नोलॉजी की, राइट, जो आपका बिजनेस आपका अलग तरीके से चेंज हो रहा है, बिजनेस का साइज़ बढ़ रहा है, बिजनेस में कॉम्प्लेक्सिटी आ रही है, ह्यूमन बिहेवियर को जानना उतना ही मुश्किल हो जा रहा है, तो इसलिए स्टाफिंग इज़ वेरी इंपॉर्टेंट व्हेन यू अपॉइंट अ पर्सन फॉर अ पर्टिकुलर एक्टिविटी। आपको ये जानना ज़रूरी है कि मैं जिस स्टाफ को अपॉइंट कर रहा हूँ या कर रही हूँ, वो इंसान, वो पर्टिकुलर इस काम को करने के लिए केपेबल है या नहीं, राइट। तो मेन पर्पज़ क्या होता है स्टाफिंग का, टू पुट राइट मैन ऑन द राइट जॉब। ठीक है, किसी को आप कहीं भी ऐसे फिट नहीं कर सकते, एक किसी का कॉम्पिटेंसी होती है और आपको एक जॉब की रिक्वायरमेंट होती है, तो वहीं पर आप उस इंसान को फिट करोगे या उसको बोलोगे कि आप चलो आप कल से या आज से ये काम करना, वो तभी अपनी एफिशिएंसी से काम कर पाएगा, राइट। अकॉर्डिंग टू कोट्स एंड ओडोनेल, मैनेजमेंट मैनेजरियल फंक्शन ऑफ स्टाफिंग इन्वॉल्व्स मैनिंग द ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर थ्रू प्रॉपर एंड इफेक्टिव सिलेक्शन अप्रेजल एंड डेवलपमेंट ऑफ पर्सनल टू फुलफिल द रोल्स असाइंड अपॉन द स्ट्रक्चर, राइट। अब इसका क्या मतलब हो गया कि आपने सिर्फ मैनेज एक क्या तरीके से कि मैन करना है ऑर्गेनाइजेशन स्ट्रक्चर में, प्रॉपर रिक्रूटमेंट एंड सिलेक्शन का प्रोसेस होगा, राइट। हम देखते हैं ना जब हम कंपनी में अप्लाई करते हैं किसी में, तो क्या होता है, फर्स्ट हमारा रिक्रूटमेंट होता है, फिर इंटरव्यूज होते हैं, देन दे सिलेक्ट अस ऑन द बेसिस ऑफ आर इंटेलेक्चुअल, जो हमारी कैपेबिलिटी है, अबिलिटी है चीज़ों को समझने की या समझाने के किसी को, उसके अकॉर्डिंग हमको वो रिक्रूट करते हैं, देन दे असाइन, देन दे सिलेक्ट अस, देन दे असाइन एन सम ड्यूटीज, राइट। तो किस कितने कितने तरीके की प्लानिंग के क्या क्या स्टेप्स होते हैं, फर्स्ट इज मैन पावर प्लानिंग, राइट। मैन पावर प्लानिंग का मतलब होता है आप किसी इंसान को चूज कर रहे हो टू गिव देम द राइट जॉब एट द राइट टाइम, देख। देन वी हैव देन वी ऑल्सो हैव दिस रिक्रूटमेंट सिलेक्शन एंड प्लेसमेंट प्रोसेस, ट्रेनिंग एंड डेवलपमेंट, रिम्यूनरेशन, परफॉर्मेंस अप्रेजल, प्रमोशंस एंड ट्रांसफर्स, ये सारे आपके स्टाफिंग के पार्ट है, राइट। अब किसी को आपने अपॉइंट कर लिया, आपको एक पर्टिकुलर काम आया, तो आप उसको ट्रेन करोगे पहले, राइट, यू विल ट्रेन इट, फिर आप उसका रिम्यूनरेशन डिसाइड करोगे कि एक पर्टिकुलर इंसान एक काम कर रहा है तो उसको कितना पैसा दिया जाए इस काम के लिए, उसकी परफॉर्मेंस को अप्रेज करना है, अप्रेज इन द सेंस कि आपको जानना है कि उसकी परफॉर्मेंस अभी एट दिस पॉइंट आपके अकॉर्डिंग है या नहीं, अगर नहीं है तो क्या किया जा सकता है उसको बढ़ाने के लिए, राइट। फिर जब आप कुछ साल हो जाते हैं किसी भी एम्प्लॉय को काम करते करते, तो उसका प्रमोशन भी आप करते हो, प्रमोशन कभी कभी ईयरली बेसिस पे होता है, कभी 2 साल 3 साल के बेसिस में होता है, दैट डिपेंड्स ऑन द कंपनी वेयर इज वर्किंग, ओके। नाउ वी हैव डायरेक्टिंग, तुमने क्या कहा अभी तक, क्या क्या पढ़ा, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, नाउ डायरेक्टिंग, और इट इज दैट पार्ट ऑफ मैनेजरियल फंक्शन विच एक्चुएट्स द ऑर्गेनाइजेशन मेथड्स टू वर्क एफिशिएंटली फॉर अचीवमेंट। ठीक है, काम क्या मतलब क्या है कि आपने प्लान कर लिया, ऑर्गेनाइज कर लिया, स्टाफ कर लिया, अब काम करना क्या है, किस डायरेक्शन में काम जाना है, वो आपकी डायरेक्टिंग जो प्रिंसिपल है उससे पता चलेगा, राइट। तो एक इनर पर्सनल या इनर इंटरपर्सनल एस्पेक्ट है मैनेजमेंट का विच डील्स डायरेक्टली विद इन्फ्लुएंसिंग, गाइडिंग, सुपरवाइजिंग, मोटिवेटिंग सबॉर्डिनेट्स। आपने करना है क्या, किस तरीके से काम को लेकर आगे जाना है, वो डायरेक्टिंग के जो प्रोसेस है उसके थ्रू आप पता करोगे, ओके। इसके 3-4 आपके पॉइंट्स हैं। पहला सुपरविजन, सुपरवाइज, आपको सुपरवाइज करना है। इफ़ यू आर ए सीनियर टू एनी वन हु इज़ बीइंग अपॉइंटेड, तो आप उसके सीनियर हो, राइट, तो आप उसे सुपरवाइज करोगे, आप उसका काम ओवरसी करोगे, यू लुक एट द सब, जो आपका सबॉर्डिनेट है आप उसे बताओगे कि क्या काम करना है, उसके काम को वॉच करोगे एंड यू विल डायरेक्ट कि उस काम को इस डायरेक्शन में लेके जाना है, ऐसे काम करना है। देन वी हैव मोटिवेशन, मोटिवेशन का मतलब ये नहीं होगा कि आप 2 बातें उसे बोलो और वो मोटिवेट हो जाए, इसका मतलब ये है कि आप उसे इंस्पायर करोगे, आप उसके काम को स्टिमुलेट करोगे, इनक्रेज करोगे, क्योंकि कोई भी अब जब नया आपका जॉइनी ज्वाइन करता है किसी भी कंपनी में, तो उसे मोटिवेट करना इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। एक जील होती है काम करने के लिए, पॉजिटिव नेगेटिव इन्वायरमेंट जो होगा उससे उसके काम की इफेक्टिवनेस और एफिशिएंसी पे फ़र्क पड़ता है। देन वी हैव लीडरशिप, ठीक है, लीडरशिप का भी सेम एग्जैक्टली जैसे सुपरविजन का मतलब है कि जैसे मैनेजर गाइड करता है, किसी के काम को इन्फ्लुएंस करता है, राइट। देन जब ये तीनों चीज़ें हो जाती हैं, यू सुपरवाइज, यू मोटिवेट एंड यू लीडर, लाइक लीडरशिप की तरह आप या लीडर आप प्रोवाइड करोगे, देन यू हैव कम्युनिकेशन। बिना कम्युनिकेशन के इफ़ यू थिंक कि आपका काम हो जाएगा तो इट्स वेरी डिफिकल्ट। बिना आपको क्या काम करवाना है, यू हैव टू कम्युनिकेट इट दैट टू द अदर पर्सन,
बिना कम्युनिकेशन के यू थिंक कि मैंने सोचा और ये काम कोई मेरा सबॉर्डिनेट करके देगा, तो वो नहीं होता. यू हैव टू टेल देम, आपने बताना पड़ेगा कि किस प्रोसेस से, किस तरीके से काम किया जाना चाहिए, राइट? उससे क्या होता है, एक सेंस ऑफ ओनरशिप आती है, एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप होती है दो लोगों के बीच में जो कंपनी में काम कर रहे हैं. देन वी हैव कंट्रोलिंग. कंट्रोलिंग का यहाँ पे क्या मतलब है कि इट इम्प्लाइज मेजरमेंट ऑफ अकम्पलिशमेंट अगेंस्ट द स्टैंडर्ड्स एंड करेक्शन ऑफ डिविएशन. क्या मतलब हुआ कि कोई भी चीज़ आपने प्लान करी है तो आपने एक सेट ऑफ स्टैंडर्ड्स बनाए होते हैं कि इस तरीके से काम होना है तो कि मैं मिनिमम इनपुट दूंगा और मेरा मैक्सिमम आउटपुट अचीव होगा. उसे कंट्रोल करना है सो दैट कि कोई डायरेक्शन से भटके ना, राइट? तो पर्पस क्या है कंट्रोलिंग का, इंश्योर करना कि एवरीथिंग अकर्स एज इट वॉज डिसाइडेड अर्लियर स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग, ठीक है? एन एफिशिएंट सिस्टम ऑफ कंट्रोल हेल्प्स टू प्रिडिक्ट डेविएशंस बिफोर दे एक्चुअली अकर. काम बिगड़ने के बाद कंट्रोल नहीं किया जाता, काम जब हो रहा होता है उसके साथ साथ ही इन टैंडम उस चीज को देखा जाता है कि ये काम प्रॉपर तरीके से ऑनलाइन जैसा सोचा गया था, जिस तरीके से उसको डिसाइड डिजायर किया गया था, वैसा हो रहा है या नहीं. अगर वैसा हो रहा है तो ठीक है, नहीं हो रहा है देन यू विल हैव दिस कंट्रोलिंग टेंडेंसी, कि जो आपका पांचवा प्रिंसिपल है कंट्रोलिंग, इसको आप काम मिलाओगे. अकॉर्डिंग टू थियो हाइमैन, कंट्रोलिंग इज द प्रोसेस ऑफ चेकिंग वेदर और नॉट प्रॉपर प्रोग्रेस इज बींग मेड टूवर्ड्स द ऑब्जेक्टिव्स एंड गोल्स एंड एक्टिंग इफ नेसेसरी टू करेक्ट एनी डिविएशन. जैसे बात हुई थी कि कंट्रोलिंग की जो प्रोसेस है वो चेक करने के लिए कि वेदर जो आपका काम डिसाइड हुआ था वो उस तरीके से चल रहा है या नहीं. अगर नहीं चल रहा है तो नेसेसरी स्टेप्स लिए जाएंगे सो दैट कि कोई डिविएशन अकर ना हो और कंपनी को लॉस ना बेयर करना पड़ेगा. फॉर एग्जाम्पल, जो भी आपने डिसाइड किया होगा, इस एक पर्टिकुलर प्री डिसाइडेड बजट होता है, अगर आप अपने एक डिविएट एक प्रॉपर डिसाइडेड पाथ से अगर हट रहे हैं तो दैट मीन्स आप बजट भी इनकर करा रहे हैं, टाइम भी आपका जा रहा है, प्रोडक्टिविटी प्रॉपर नहीं आ पाएगी. तो वो चीज़ को चेक करने के लिए कंट्रोलिंग प्रोसेस या कंट्रोलिंग प्रिंसिपल इज अप्लाइज. नाउ अकॉर्डिंग टू कूट्स एंड ओडेनेल, इन्होंने क्या बोला था कि कंट्रोलिंग इज द मेजरमेंट एंड करेक्शन ऑफ परफॉर्मेंस एक्टिविटीज ऑफ सबॉर्डिनेट्स इन ऑर्डर टू मेक श्योर दैट द एंटरप्राइज और द ऑर्गेनाइजेशन ऑब्जेक्टिव्स एंड प्लान्स डिजायर टू ऑब्टेन देम आर बींग अकम्प्लिश्ड एज द वे दे वर, राइट? अब क्या है, हम प्लानिंग पे डिस्कस करेंगे. व्हाट आर द स्टेप्स इन प्लानिंग? पहला है कि इस्टेब्लिशमेंट ऑफ ऑब्जेक्टिव्स. सबसे पहले आपने ऑब्जेक्टिव्स बनाने हैं आपके. जब तक ऑब्जेक्टिव नहीं होगा तब तक आप किसी भी चीज़ को आगे नहीं फॉरवर्ड कैरी फॉरवर्ड कर सकते. पहला क्या है कि इट रिक्वायर्स अ सिस्टमैटिक अप्रोच, हैपेजर तरीके से नहीं, एक सिस्टमैटिक अप्रोच आपको ले जानी पड़ती है इन ऑर्डर टू प्लान एनी थिंग, ठीक है? सो प्लानिंग स्टार्ट्स विद सेटिंग ऑफ गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव्स टू बी अचीव्ड. जैसे हमने पहले डिस्कस किया था कि आपके गोल्स जो होंगे वो प्री डिटर्मिंड होंगे, पहले से डिसाइडेड होंगे कि आपको क्या काम करना है, उसी के आप बेसिस पे यू विल हैव योर ऑब्जेक्टिव्स. एंड ऑब्जेक्टिव्स क्या होगा, ऐसे ऑब्जेक्टिव ऐसे होने चाहिए जो कि रैशनल होंगे, राइट? जो कि अचीव किए जा सकें. जो अनअचीवेबल ऑब्जेक्टिव्स होंगे उनसे काम नहीं हो पाएगा या नहीं हो पाता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में. हमेशा अपनी जो ऑर्गेनाइजेशन जो होती है अपनी लिमिटेशंस के अकॉर्डिंग ऑब्जेक्टिव सेट करती है और उन्हें जो काम करना है उसके अकॉर्डिंग वो डायरेक्शन उस एफर्ट में लेके जाते हैं कि वो क्या क्या ये काम वो कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे. मोर ओवर जो ऑब्जेक्टिव्स क्या होता है कि उनका जो फोकस होता है, इट फोकसेस द अटेंशन ऑफ मैनेजर्स ऑन द एंड रिजल्ट्स टू बी अचीव्ड. आपके मैनेजर्स क्यों अपॉइंट किए जाते हैं, टू मैनेज. मैनेजर्स का मतलब ही है टू मैनेज. तो मैनेजर्स जो होंगे वो एंड रिजल्ट्स पे अचीव करने के लिए आपके ऑब्जेक्टिव्स को उस तरीके से डिज़ाइन करेंगे कि आपके पहले से उस चीज़ को एक सोचा जाता है कि मैंने ये अचीव करना है. तभी हम देख कहते हैं ना, डेडलाइन दी जाती है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में कि आपके पास 1 महीना 2 महीने की डेडलाइन है, आप उस पर काम करिए. यू व्हाट यू डू द व्हाट योर फर्स्ट स्टेप इज यू प्लान आउट थिंग्स, यू ऑर्गेनाइज थिंग, यू हैव योर स्टाफ, देन यू डायरेक्ट कि किस डायरेक्शन में काम जाना है. अगर काम खराब हो रहा है देन यू कंट्रोल इट, राइट? नाउ एज अ मैटर ऑफ फैक्ट, ऑब्जेक्टिव्स प्रोवाइड न्यूक्लियस टू द प्लानिंग प्रोसेस. Therefore, objectives should be stated in a clear, precise and unambiguous language. ठीक है, इसलिए बोलते हैं कि आप, दैट्स वाई वी कॉल ऑब्जेक्टिव, कि आपका क्या मतलब क्या है बताने का. इट हैज़ टू बी वेरी क्लियर, वेरी प्रिसाइज एंड वेरी अनएम्बिगुअस. कहीं पर थोड़ा सा भी अगर अनसर्टिनिटी होगी किसी ऑब्जेक्टिव को समझने में तो प्रॉब्लम आनी शुरू हो जाती है, राइट? अगर ऐसा होगा तो आपके जो आपके एक्टिविटीज आप अंडरटेक करोगे इन फ्यूचर या फिर जो भी प्रेजेंट में चल रहा है वो इनइफेक्टिव हो जाएंगे. ओके, तो एज फार एज पॉसिबल ऑब्जेक्टिव्स शुड बी स्टेटेड इन क्वांटिटेटिव टर्म्स में, न्यूमेरिकल टर्म्स में, एम्पेरिकल टर्म्स में आप उसको आगे प्रोसेस करोगे. फॉर एग्जाम्पल,
नंबर ऑफ मेन वर्किंग, वेजेस गिवन, यूनिट्स प्रोड्यूस्ड एटसेट्रा. आप देखो इसमें क्या लिखा है, नंबर ऑफ मेन वर्किंग, यू कैन काउंट देम, राइट. वेजेस जो दे रखी हैं वो भी काउंटेबल है. यूनिट्स जो आपकी प्रोड्यूस होंगी, जो भी आप प्रोड्यूस करोगे, क्वालिटी बनाओगे प्रोडक्ट की, वो भी आप काउंट कर सकते हो, राइट. बट सच एन ऑब्जेक्टिव कैन नॉट बी स्टेटेड इन क्वान्टिटेटिव टर्म लाइक परफॉर्मेंस ऑफ एक्टिविटी, कंट्रोल, मैनेजिंग इफेक्टिवनेस ऑफ पर्सनल मैनेजर. इसका क्या मतलब है, कुछ चीज़ें आप क्वांटिफाई कर सकते हो, कुछ चीज़ें क्वांटिफाई नहीं कर सकते हो. किसी की परफॉर्मेंस को क्वांटिफाई करना इज़ वेरी डिफिकल्ट. किसी चीज़ को इफेक्टिवनेस को क्वांटिफाई करना बहुत डिफिकल्ट होता है. आप सिर्फ उसकी एफिशिएंसी देख सकते हो कि जो आपने जो रिजल्ट सोचा था क्या वो अचीव हुआ नहीं हुआ. अगर वो हो रहा है दैट मीन्स क्वालिटी अचीव हो गई है, इफेक्टिवनेस अचीव हो गया है, राइट. अब यहाँ पे क्या कि जो सच गोल्स, जो ये गोल्स हैं, शुड बी स्पेसिफाइड इन क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव टर्म्स बोथ. हर जो ऑब्जेक्टिव्स हैं आपका, हर सबकी एक अलग अलग तरीका है उसको डिस्क्राइब करने का, उससे प्रिस्क्राइब करने का, तो उसके अकॉर्डिंग उनको आप देखोगे. एस्टैब्लिशमेंट ऑफ प्लानिंग प्रमाइसेस. जो प्लानिंग प्रमाइसेस आप बनाओगे वो क्या होंगे, वो आपके अजम्पशन होंगे, जो आपके जितने भी ऑब्जेक्टिव्स आपने बनाए हैं उसको एक लाइवली शेप देने के लिए, या आप इवेंट जो आप फ्यूचर में करोगे उसको एक बेसिस देने के लिए, राइट. वो क्यों बनाया जाता है, क्योंकि आपको कंसर्न करने के लिए कि जो आपने डिविएट तो नहीं हो पाओगे अपने एक्चुअल प्लान से, और अगर कुछ ऐसा होता है तो वो जानने के लिए कि उस डिविएशन का कॉज क्या है, राइट. इसमें क्या होगा कि आप जानोगे कि ऑब्स्टिकल क्या आएंगे आपके बीच में. कोई बिजनेस को एक पर्टिकुलर कोर्स ऑफ ऑपरेशंस को अचीव करने के लिए कोई अगर आपके ऑब्स्टिकल्स आएंगे तो उन्हें आप प्लानिंग प्रमाइसेस में आप पहले ही पता आपको चल जाएगा कि ये आने वाला है, तो आप उसको पहले ही रिमूव करने की कोशिश करोगे, राइट. तो प्लानिंग प्रमाइसेस का कंसर्न क्या है, कुछ स्टेप्स लिए जाते हैं कि पहला ये तो इंटरनल होता है या एक्सटर्नल भी हो सकता है, राइट. इंटरनल का क्या मतलब हुआ कि जो आप कैपिटल इन्वेस्ट कर रहे हो या पॉलिसी बना रहे हो इंटरनली, या मैनेजमेंट और ट्रेड यूनियन अगर कंपनी में है या कोई लेबर है तो उनके बीच का रिलेशन क्या है, ये जो आपका मैनेजमेंट है उसकी फिलॉसफी क्या है, वो किस प्रिंसिपल पे काम करते हैं एटसेट्रा, ठीक है. और जो एक्सटर्नल फैक्टर्स होते हैं वो हमारे हाथ में नहीं होते, जैसे कंपनी या कंट्री की पॉलिसी कोई चेंज हो गई, कोई सोशो इकोनॉमिक फैक्टर्स चेंज हो गया, कुछ पॉलिटिकल नई एजेंडा कोई पार्टी का कुछ हो गया, कुछ इकोनॉमिकल चेंजेस ही आ गए, तो वो इंटरनल फैक्टर्स में नहीं आते हैं, राइट. तो क्या मतलब हुआ कि इंटरनल जो आपके प्रमाइसेस हैं वो कंट्रोलेबल हैं, वो हमारे हाथ में है, वेर एज एक्सटर्नल जो हमारे पास प्रमाइसेस होंगे वो कंट्रोलेबल नहीं होंगे, तो वी हैव टू एडजस्ट अकॉर्डिंगली, राइट. अब क्या है कि जो हमारा चॉइस है कि एक ऑल्टरनेटिव कोर्स ऑफ एक्शन भी होना चाहिए. जब आप प्लान करते हो तो यू नीड टू हैव 2-3 कोर्स ऑफ एक्शंस, अगर एक नहीं चला तो क्या, राइट. तो जब आप किसी चीज़ को फोकस करते हो या प्रमाइस बनाते हो तो आपके पास सिर्फ एक कोर्स ऑफ एक्शन नहीं होता, 2-3 होते हैं, राइट. क्यों, क्योंकि द मेरिट्स डीमेरिट्स जानने के लिए कि हमने जो एक कोर्स ऑफ एक्शन चूज़ किया है क्या वो सही है, क्या उससे हमारे सारे काम हो पाएंगे, ठीक है. तो जो हमारा ऑब्जेक्टिव होता है वो काफ़ी साइंटिफिक एवेल्यूएशन के बाद बनता है, उसमें से हम एक बेस्ट ऑल्टरनेटिव चूज़ करते हैं जो हमारे इंटरनल एज वेल एज एक्सटर्नल जो हमने प्रमाइसेस की बात करी उनको सेटिस्फाई करे, ओके. तो जो प्लानर्स होते हैं, जिनको हम प्लानर्स बोलते हैं फॉर एग्जांपल, जो प्लान करते हैं चीज़ों को, उनके पास ये अथॉरिटी या फिर उनके पास ये टेंडेंसी होती है टू सी कि जो हम प्लान चॉकआउट करेंगे क्या वो स्टेबल होगा, क्या वो सारे के सारे जितने भी हमारे प्रमाइसिस हैं या कंट्रोल में हैं या नहीं हैं, क्या वो उनको प्रॉपर तरीके से झेल पाएगा और आगे बढ़ पाएगा, ताकि हमारा प्रॉपर तरीके से हमको अचीव जो हमें करना है वो हम कर पाएँ, राइट. अगर नहीं है तो हमारे पास डेरिवेटिव प्लान्स भी होने चाहिए, ओके. ये क्या होते हैं कि डेरिवेटिव प्लान्स आर द सब प्लान्स या फिर सेकेंडरी प्लान्स. अगर हमारा प्राइमरी प्लान सपोजिटली फेल हो गया तो हमारे पास ये नहीं होना चाहिए कि आप क्या करें आप क्या करें, हमारे पास हमेशा बैकअप प्लान्स रेडी रहने चाहिए जो हमारे को एक हमारे मेन प्लान को अचीव करने में हेल्प करेगा, राइट. सेकेंडरी प्लान्स का क्या होता है कि ऑब्वियसली दे आर डिराइव फ्रॉम द बेसिक प्लान, दैट्स वाई दे आर कॉल्ड डेरिवेटिव प्लान, ओके. दे आर मेंट टू सपोर्ट एंड एक्सपेडाइट द अचीवमेंट ऑफ बेसिक प्लान्स, ओके. सो दीज डिटेल प्लान्स इंक्लूड्स जैसे पॉलिसीज हो गई, कोई प्रोसीजर्स हो गए कंपनी में, कोई रूल्स को चेंज करना है, प्रोग्राम, बजट, शेड्यूल्स एटसेट्रा. फॉर एग्जाम्पल, इफ प्रॉफिट मैक्सिमाइजेशन इज द मेन एम ऑफ एन एंटरप्राइज, अगर किसी एंटरप्राइज का मेन एम ही प्रॉफिट कमाने हैं, तो डेरिवेटिव प्लान्स को क्या मतलब कैसे उसमें देखा जाएगा कि आपको सेल्स मैक्सिमाइज करनी है, प्रोडक्शन जो है वो मैक्सिमाइज करना है, लेकिन कॉस्ट को मिनिमाइज करना है. अगर वो भी मैक्सिमाइज करोगे तो आपको प्रॉफिट नहीं होगा ना,
तो सेल्स मैक्सिमाइज हो गई, प्रोडक्शन मैक्सिमाइज हो गई, लेकिन जो आपकी कॉस्ट इंटरनल लगी उस प्रोडक्ट को बनाने में वो मिनिमाइज होगी, राइट? देन वी हैव टू सिक्योर कोऑपरेशन आफ्टर द प्लान्स हैव बीन डिटरमिंड. इट इज़ नेसेसरी इट और रादर एडवाइजेबल टू टेक सबऑर्डिनेट्स और दोज हु हैव टू इम्प्लीमेंट दीज प्लान्स इनटू कॉन्फिडेंस. प्लान बना लिया लेकिन उनको कॉन्फिडेंस में लेना जरूरी है जो एक्चुअली इस प्लान को इम्प्लीमेंट करने वाले हैं ग्राउंड पे, राइट? तो सबऑर्डिनेट्स को क्या होना चाहिए कि उनको मोटिवेटेड फील करना चाहिए कि वो भी एक डिसीजन मेकिंग प्रोसेस का पार्ट है. जब तक वो ये फील नहीं करेंगे तब तक इंटरनल मोटिवेशन नहीं आएगा उनको कि हम भी इस जो प्रोसेस है या प्रोडक्ट मेकिंग में है एक पार्टिसिपेट करें एज अ होल, राइट? उनका वैल्यूबल फीडबैक, उनका सजेशंस लेना सो दैट कि कुछ अगर फॉर्मुलेशन आपने किया है तो उसकी इम्प्रूवमेंट के लिए एज वेल एज जो आपका प्लान्स है उनको इम्प्लीमेंटेशन करने के लिए उनकी बहुत ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट की रिक्वायरमेंट होती है, राइट? अब क्या बोलते हैं कि फॉलो अप एंड अप्रेजल ऑफ प्लान्स आफ्टर चूजिंग अ पर्टिकुलर कोर्स ऑफ एक्शन इट इज पुट इनटू एक्शन, राइट? आपने एक कोर्स ऑफ एक्शन को चूज किया आफ्टर योर डेरिवेटिव प्लान्स, आफ्टर सेकेंडरी प्लान्स, जो भी आपने प्लान बनाए आप एक कोर्स ऑफ एक्शन पे आए. उसके बाद क्या करना है आपने, जब आपका सिलेक्टेड प्लान इंप्लीमेंट हो रहा है इट इज़ इम्पॉर्टेंट टू अप्रेज इट्स इफेक्टिवनेस. सिर्फ ये नहीं करना कि आपने प्लान लाया उसको इम्प्लीमेंट कर दिया, उस प्लान की कितनी कारगर को कितना कारगर है, क्या उसकी वैल्यू है भी एट प्रेजेंट, वो आपने उसकी इफेक्टिवनेस को मेजर करना है, ठीक है? कैसे करोगे कि दिस इज डन ऑन द बेसिस ऑफ फीडबैक और इन्फॉर्मेशन रिसीव्ड फ्रॉम डिपार्टमेंट्स और द पर्सन्स कंसर्न. पॉलिसी बना ली, उसको इम्प्लीमेंट कर दिया, लेकिन अब आप जाओगे या फिर जो भी है जो भी उस चीज़ को देखने वाला है वो जाएगा उस डिपार्टमेंट के पास जो उस चीज़ को इम्प्लीमेंट करा रहा है. यू विल टेक द फीडबैक लोगे, इन्फॉर्मेशन लोगे कि जो जो हमने पॉलिसीज बनाई थी या जो जो हमने प्लान आउट किया था एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्टिव उसके अकॉर्डिंग काम हो रहा है या नहीं हो रहा है या वो कितना ज़्यादा काम करने लायक है उस पर, राइट? इससे क्या होगा, इससे ये होगा कि जो आपके डेविएशन सारे होंगे या फिर आपको अगर प्लान में कुछ मॉडिफिकेशन लाने तो ये यहाँ से पता चलेगा. इससे अब ये प्रोसेस क्या है कि जो आपकी प्लानिंग और कंट्रोलिंग इसके बीच में लिंक होगा, दैट इज़ द डायरेक्शन पार्ट. कि आप देखोगे कि ये जो प्लानिंग है और आपके जो कंट्रोलिंग फंक्शन है उसके बीच में एज अ प्रॉपर लिंक सेटअप हो रहा है नहीं हो रहा. उसके बाद आप फॉलो करोगे या फॉलो अप करोगे कि आपका जो इम्प्लीमेंटेशन था वो प्रॉपर तरीके से फॉलो अप हुआ है या नहीं है. उसके बाद ऑब्जर्वेशन बना के उसको फ्यूचर प्लान्स के लिए और रियलिस्टिक आप प्लान करोगे कि सो दैट कि अगर आपको पता चला कि मेरे ये प्लान जो मैंने बनाया था उतना रियलिस्टिक नहीं है या उतना ज़्यादा आइडियलिस्टिक नहीं है तो दोबारा से आप इस चीज़ पर काम करोगे. एंड अगर ये होता है इस चीज़ पर हम प्रॉपर तरीके से काम करते हैं देन वील कम टू अ नेक्स्ट स्टेप दैट इज़ ऑर्गेनाइजिंग. सो ऑर्गेनाइजिंग वील डिस्कस इन द नेक्स्ट लेक्चर. आई होप कि जो प्लानिंग का था प्रोसेस पूरा आप अच्छी तरीके से समझ गए हो. एंड आई टेक यू लीव नाउ. आई विल सी यू इन द नेक्स्ट लेक्चर. थैंक यू सो मच.